हेलो दोस्तों, काफ़ी लोगों के मैं कमेंट पढ़ रहा था। ठीक है, तो आपको भी कुछ कमेंट्स में बता देता हूँ। यहाँ पे लिखा गया है, थैंक यू वेरी मच, सुपर वीडियो, थैंक यू सो मच। आई एम थिंकिंग यू आर डूइंग वेरी गुड बट नथिंग इज़ देयर समथिंग। ये सही वीडियो है, मैंने भी कॉल किया था, री एग्ज़ाम के लिए बोल रहे हैं। ठीक है, तो शशांक कुमार जी ने भी कॉल किए थे। तो इस तरीके से काफ़ी लोगों ने यहाँ पे जो है पॉजिटिव भी दिखाया है और काफ़ी लोगों ने यहाँ पे नेगेटिव कमेंट्स भी हमें देखने को मिले हैं। काफ़ी लोगों को लगता है कि री एग्जामिनेशन नहीं होगा, बट जितनी मैंने रिसर्च किया है अभी आज पूरे दिन में कोई भी वीडियो नहीं आई है। ठीक है, आपने नोटिस किए होंगे कि कल मैंने 7 से 8 वीडियो अपलोड किया था, बट आज जो है कुछ रिकॉर्डिंग्स भी मुझे सुननी पड़ी है। काफ़ी लोगों ने रिकॉर्डिंग भी मुझे मेल किए हैं और फेसबुक पे भी मैंने काफ़ी लोगों से बात की है। तो फेसबुक पे भी जो है हमारी बात चलती है। तो यहाँ पे जितने अभी तक की मेरी बात हुई है या फिर जितनी मैंने रिकॉर्डिंग सुना हो, तो उससे यही लगता है कि आने वाले समय में आपका जो है स्किल टेस्ट होगा। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे होगा, सीपीटी टेस्ट नहीं होगा, टाइपिंग टेस्ट आपका होने वाला है। बट किन कैंडिडेट्स का होगा इसके बारे में अभी भी असमंजस बना हुआ है, यानी अभी तक थोड़ा इसके ऊपर कंफ्यूजन बना हुआ है कि किन कैंडिडेट्स का यहाँ पे री एग्जामिनेशन होने वाला है, यानी री टाइपिंग होने वाला है। अगर आप चाहते हो कि आपका री टाइपिंग हो तो आपको करना क्या होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, जिन कैंडिडेट्स को लगता है कि उनका री एग्जामिनेशन होना चाहिए तो उनको जो है मेल करना होगा। तो मेल किस तरीके से आपको करना है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ये मैंने अभी टाइप किया है थोड़ी देर पहले। 2 मेल आप कर सकते हो, यानी एक आपका अगर टाइपिंग का कीबोर्ड जो है अगर वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रहा था, वर्क नहीं कर रहा था, तो उसके रिगार्डिंग आपको जो है मेल करना होगा। या फिर अगर आप जो है हिंदी फॉन्ट से रिलेटेड अगर परेशान थे एग्जामिनेशन सेंटर में तो आपको उसके लिए एक अलग से मेल करना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं कीबोर्ड से रिलेटेड आपको किस तरीके से जो है मेल करना है। तो सबसे पहले आपको जो है सब्जेक्ट लिखना होगा। तो सब्जेक्ट में आप लिख सकते हो रिगार्डिंग मिसकंडक्ट ऑफ केवीएस टाइपिंग टेस्ट या फिर कीबोर्ड प्रॉब्लम्स एट सेंटर्स। ठीक है, कीबोर्ड की प्रॉब्लम थी सेंटर में, इस तरीके से लिख सकते हो। या फिर पूरा सेंटेंस आप लिख सकते हो रिगार्डिंग मिसकंडक्ट ऑफ केवीएस टाइपिंग टेस्ट कीबोर्ड प्रॉब्लम एट सेंटर्स। उसके बाद में आपको स्टार्ट करना होगा, रिस्पेक्टेड मैम, I am the applicant of KVS recruitment advertisement number 13. I was appeared in the skill test conducted by KVS at आपका सेंटर का नाम रहेगा डिटेल में। ठीक है, यहाँ पे आपको आपका सेंटर का नाम डालना होगा डिटेल में, जो भी आपका सेंटर था और आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ा है तो यहाँ पे आपको आपके सेंटर का नाम डालना होगा। ठीक है, सबसे पहले इतना सेंटेंस आपको लिख लेना है और उसके साथ में वहाँ पे आप अपना रोल नंबर भी मेंशन कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद में आपको लिखना है द कीबोर्ड ऑफ द सेंटर वाज नॉट वर्किंग प्रॉपरली, द कीबोर्ड स्टॉप्ड वर्किंग इन द मिडल ऑफ द टेस्ट एंड वेयर स्टक ड्यू टू विच आई वाज अनेबल टू टाइप द गिवन पैसेज। उसके बाद में आपको लिखना होगा मैम इट्स हम्बल रिक्वेस्ट टू यू प्लीज़ लुक इनटू द मैटर एंड टेक अ डिसीजन एज सुन एज पॉसिबल। तो इस तरीके से जो है आप शॉर्ट में मेल कर सकते हो, आपकी सारी बातें भी वहाँ पे कवर हो जाना चाहिए। हो सके तो आप अपना रोल नंबर भी यहाँ पे या रजिस्ट्रेशन नंबर डालने की यहाँ पे कोशिश करिए। ठीक है, अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे हिंदी टाइपिंग से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम आई है, दिक्कतों का सामना करना पड़ा है, तो आपको लिखना होगा सब्जेक्ट में रिगार्डिंग केवीएस एलडीसी हिंदी टाइपिंग फॉन्ट। तो एलडीसी की जगह आपका स्टेनो होगा तो आपको स्टेनो डाल देना है। एज पर द नोटिफिकेशन ऑफ केवीएस, इसके ऊपर आप ये भी लिख सकते हो रिस्पेक्टेड मैम लिख देना है और उसके बाद में आप जो है अपना ईमेल स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको लिखना होगा एज पर द नोटिफिकेशन ऑफ KVS ऑन 18/5/18 देयर वेयर 2 ऑप्शन गिवन फॉर हिंदी फॉन्ट लेआउट, वन इज इंस्क्रिप्ट एंड अनदर वन इज रेमिंगटन कीबोर्ड CBI. But in the skill test only Inscript keyboard layout was available, due to which I was unable to type given passage as I used to practice in Remington keyboard CBI. If the Sangathan, yani if the KVS Sangathan had already informed us that the typing test will be conducted only in Inscript fonts, we would have prepared for it. But most of the students were in the situation of confusion due to the notice published on 18/5/18. Ma'am, it's a humble request to you to please look into the matter and take a decision as soon as possible. Please give all of us a fair chance for the examination. तो इस तरीके से जो आपको मेल करना होगा, जहाँ पे आपको लिखना होगा आपकी दिक्कतों के बारे में कि आपको जो है नोटिफाई नहीं किया गया था, आपको एग्जामिनेशन आपको नोटिस में बताया गया था कि आपको 2 ऑप्शन मिलने वाले हैं या फिर और में दिया गया था, तो उससे कन्फ्यूज़न क्रिएट हुआ कहीं ना कहीं। और हमने जो है प्रैक्टिस किए थे रेमिंगटन कीबोर्ड CBI में, और जबकि एग्जामिनेशन में एक्चुअल टेस्ट में आपको जो है एक ही लेआउट वहाँ पे देखने को मिला जो था इनस्क्रिप्ट। तो काफ़ी लोगों को यहाँ पे दिक्कतों का सामना करना पड़ा है, हिंदी फॉन्ट से रिलेटेड भी और यहाँ पे कीबोर्ड से रिलेटेड भी। तो यहाँ पे आपको जो है मेल करना होगा, क्योंकि जितनी मेरी बात हुई है बाकी रिकॉर्डिंग मैंने सुनने के बाद, तो
तो यहाँ पे उन लोग इतना ही बोल रहे हैं, उनकी इतनी डिमांड है कि आप मेल करिए। यानी मेल करना यानी एक उचित रास्ता है वहाँ तक पहुँचने का। जितना ज़्यादा आप मेल करोगे उतना ही वो बेनिफिशियल होगा। यहाँ पे आप वो भी मेंशन कर सकते हो, आपका सेंटर का जो एड्रेस है वो आपको मेंशन करना होगा। ठीक है, सेंटर का जो एड्रेस है वो आपको 100% यहाँ पे मेंशन करना होगा, क्योंकि हो सकता है उसी सेंटर का यहाँ पे री एग्जामिनेशन करवाया जाए, या फिर हो सकता है सीपीटी का रिजल्ट आने के बाद, यानी आपका जो कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट हुआ है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, जो एमसीक्यू टेस्ट हुआ है एमएस ऑफिस का, उसका रिजल्ट पब्लिश होने के बाद जो है आपका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवा सकते हैं। और यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट रिकंडक्ट करवाने के जो है चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। आने वाले समय में यहाँ पे ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा, वेबसाइट पे जो है जल्दी नोटिस आ जाएगा। जब भी ये नोटिस आ जाएगा तो आपको जो है वीडियो के रूप में मिल जाएगा, और हमारे फेसबुक पेज पे भी वो नोटिस अपलोड हो जाएगा। अगर अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया तो फेसबुक पेज को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे भी आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और अपडेट्स और काफ़ी कुछ जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस भी यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। तो फेसबुक पेज को जरूर से लाइक कर दीजिए। दिन में 3 से 4 पोस्ट फेसबुक पे हमारी आती है। Thank you very much guys for watching the video. Please like, share, comment and subscribe the channel for more related videos. और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और अगर कुछ आपको डाउट्स आते हैं कुछ भी, तो आप हमें फेसबुक पेज पर मैसेज भी कर सकते हो। Thank you very much guys for watching the video. Please like, share, comment and subscribe the channel for more related videos. Thank you very much.